हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर एक बार फिर से। तो आज हम रिपेयर करेंगे क्रोमा का टावर स्पीकर। देखिए, डबल बेस में है, डबल ट्विटर है और ये ऊपर का सिस्टम है इसका। ये हमने ओपन किया हुआ है, ये यहाँ पर लगेगा इसको। तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका पे मॉडल नंबर देखिए एक बार। क्रोमा है CREY 3027 तो इसके अंदर प्रॉब्लम थी कि कुछ टाइम में इसको अगर हम यूज़ करते हैं साउंड आती है, लेकिन कुछ टाइम में इसमें साउंड डिस्टॉर्शन होने लग जाता है। बिल्कुल अगर हम साउंड को बिल्कुल म्यूट करेंगे तब भी इसमें साउंड खराब आने लग जाता है। सरसराहट की साउंड आती है और वूफर में कुछ डिस्टर्बेंशन रहता है। तो अभी अगर मेरे पास आता है तो मैं इसको भी दिखाता हूँ किस तरह का आ रहा है। तो हमने इसके अंदर क्लीनिंग करा है खोल के। तो यहाँ से ये ओपन होगा, यहाँ पर इसके अंदर स्क्रू लगे होंगे 4, एक इधर एक यहाँ, ये चारों कोने पर एक एक स्क्रू होगा। इसको ओपन कर लेंगे। तो इसके बाद ये हमारे सारे नॉब से ऊपर ओपन कर लेना है इसको खींच के, यहाँ से यहाँ से ये सारे नॉब निकाल लेंगे और ये ऐसे, और फिर इसको पलटते हैं। तो इसके बाद ये इसके बैक साइड में ये वाला बोर्ड लगा होगा, ठीक है। इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, यहाँ पे स्क्रू जो लगे हुए हैं सारे स्क्रू ओपन करने के बाद ये हमारा बोर्ड कुछ इस तरह से यहाँ पर ये दिखेगा, ठीक है। तो इसके अंदर हमने चेक किया, ये हमारा वॉल्यूम का है, देखिए अभी तो साउंड ठीक आ रही है, लेकिन इसके अंदर अभी जो है साउंड का पता नहीं चल रहा था कि कहाँ से फॉल्ट है। तो अभी एक बार चेक कराता हूँ मैं, क्योंकि दोनों स्पीकर इसके अंदर लगे हुए हैं तो हमें ये नहीं मालूम पड़ रहा है कि स्पीकर हमारा एक स्पीकर बज नहीं रहा है। ये हमने इसको चेक किया था, दिखाता हूँ। ये हम इसके ग्राउंड लगा लेंगे एक बार। यहाँ से वॉल्यूम ओपन कर लेंगे, ठीक है। अब ये हमारे जो है स्पीकर के पिन के लेफ्ट राइट स्पीकर के आउटपुट के कनेक्टर हैं। यहाँ पर हम इसको पिन पे चेक करेंगे तो वहाँ देखिए यहाँ पर ये साउंड चल रहा है, और यहाँ पर भी। एक मिनट दिखाता हूँ। तो यहाँ देखिए एक और, ये हमारा साउंड चल रहा है इससे, ठीक है, इस चैनल पे। और ये दूसरे वाले पे देखिए, इस पर हमारा कोई साउंड नहीं चल रहा है, ठीक है। तो हमने इसको कनेक्टर को निकाल के चेक किया, स्पीकर भी हमारे ओके हैं। फिर हम बैक साइड जाएंगे, यहाँ हमारी एम्पलीफायर की आईसी लगी हुई हैं दो नीचे, ठीक है। तो इसको हमने चेक करने के लिए इसका जो इनपुट है लेफ्ट राइट का, एक ये वाला है यहाँ पर और एक यहाँ पर है। यहाँ से जो हमारा एक चैनल पर तो यहाँ पर हमारा ऑडियो सिग्नल आ रहा है, लेकिन हमारा जो दूसरा चैनल है वहाँ पर कोई ऑडियो का सिग्नल नहीं आ रहा है। तो इसको अगर हम यहाँ पर एम्पलीफायर पे इसको सिग्नल देते हैं तो देखिए हमिंग की साउंड आती है, ठीक है। तो इसका मतलब है हमारा एम्पलीफायर सेक्शन तो ओके है, एम्पलीफायर आईसी जो हमारी ओके है, लेकिन जो हमारा सिग्नल ऑडियो का नहीं आ रहा है वो हमारा इस आईसी से फॉल्ट हो सकता है। तो इसके जो इनपुट आईसी की जो इस आईसी की जो इनपुट है वहाँ पर पहले चेक करेंगे वहाँ हमारा सिग्नल आ रहा है कि नहीं। तो ये हमारा जो लेफ्ट राइट का सिग्नल है, जो इसका ब्लूटूथ वाला बोर्ड है, इससे हमारा सिग्नल आ रहा है यहाँ पर लेफ्ट राइट दोनों चैनलों पे। और इसकी जो है इस पिन पे जो कि दोनों आईसीओ की इस आईसी की दोनों लेफ्ट राइट सिग्नल आ रहे हैं। एक आ रहा है 1 2 3 तीसरे नंबर पिन पे, दूसरा आ रहा है 4 5 पांचवें नंबर पिन पे, ठीक है। तीसरा और पांचवा, इससे हमारा सिग्नल और इनपुट हो रहा है, लेकिन इससे एक चैनल ही आउट हो रहा है, दूसरा चैनल आउट नहीं हो रहा है।
तो अब हम इस आईसी को चेंज करके देखेंगे एक बार, तो देखते हैं हमारा साउंड आता है कि नहीं। ये आईसी हमारी 4558 लगी हुई है, इसको चेंज करके देखते हैं। तो अभी देखिए इसके अंदर ये इस तरह का साउंड आ रहा था, अभी जब इसके अंदर फॉल्ट है ये देखिए, ये देखिए इस फॉल्ट में ये फॉल्ट रिपेयर हमारे पास होने आया है। तो इसी को हम चेक कर रहे हैं। तो हमने ये आईसी भी चेंज करके देख ली है, लेकिन इस आईसी से हमारा फॉल्ट नहीं निकला है। इसकी जो इनपुट एक चैनल की जो है ऑडियो आउट हो रही है, लेकिन इस वाले चैनल से हमारी नहीं हो रही है। ठीक है, तो अब देखते हैं इसमें। तो फ्रेंड्स हमारा ये सिस्टम रिपेयर हो गया है। इसके अंदर वाटर डैमेज भी था कुछ, थोड़ा बहुत हमने पहले ही इसको क्लीन कर लिया था। तो यहाँ पर देखिए ये ऐसी हमने चेंज करके देख ली 4598, लेकिन इससे फॉल्ट नहीं निकला था। यहाँ पर देखिए एक प्रिंट है बिल्कुल बारीक सा, ये बारीक सा प्रिंट 8.2 के की रेजिस्टेंस को मिलाकर इन दोनों पिन को शॉर्ट करता है। इस यहाँ से ऑडियो सिग्नल आता है जो यहाँ पर बूस्ट होकर यहाँ से यहाँ आउटपुट हो जाता है। तो यहाँ पर एक प्रिंट है जो कि ओपन हो रखा था, तो अभी हमने चेक किया, यहाँ देखिए यहाँ सिग्नल हमारा बन गया है। जो हमारा ऑडियो सिग्नल आउट नहीं हो रहा था यहाँ पर, वो हमारा आउट होने लग गया है। यहाँ पर देखिए अब यहाँ भी आने लग गया है। तो ये कम्प्लीटली ओके हो गया हमारा सिस्टम। अब इसको हम पैक करेंगे और कस्टमर को दे देंगे। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। Fucking around, I keep right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your